कल दोपहर को जब मम्मी रोटी बना रही होती है तब अचानक से मम्मा का फोन बजने लग जाता है। मैं भी मम्मा के पास खड़ा था तो मैंने देखा कि मम्मा के फोन पे ना मामू का फोन आया है। फिर क्या मामू से मैंने अपनी मम्मा की बात करा दी। तो मैंने मम्मा से पूछा, मम्मी मामू क्या कह रहे थे? मम्मी ने जवाब दिया कि तेरे मामा घर पे आ रहे हैं और फटाफट से अपना कमरा साफ कर ले वरना तेरी खड़कैंती कर दूंगी। ये कहती पता नहीं मम्मी के अंदर कैसे शक्तिमान की शक्ति आ गई। फटाफट से सारे काम कर लिए, बर्तन भी धो दिए, लेकिन मम्मी एक काम में रह जाती है जो कि है खाना। मैंने तो कहा था कि मम्मी बाहर से मंगवा लेते हैं, पर मेरा दिमाग खाए बिना कोई नहीं रह सकता।